बच्चों के समर स्नैक टाइम के लिए छाछ से अच्छा क्या होगा, तो चलिए बनाते हैं एक हर्ब इन्फ्यूज छाछ फॉर 8+ मंथ बेबी। घर के सेट किए हुए 2 चम्मच दही में मैंने डाली 2 बड़ी पिंच ऑफ दिस सूखा हुआ मिंट जो हमने सुखा कर रख लिया है। उसके अंदर हमने डाला थोड़ा सा फ्रेश धनिया चॉप करके। उसमें मैं ऐड करने वाली हूँ भुना जीरा पाउडर जो हमने घर पे ही बनाया है, विद 1 पिंच ऑफ ब्लैक पेपर। मधानी से मैंने उसको अच्छे से विस्क कर लिया। जैसे ही ये बैटर स्मूथ हुआ मैंने उसमें डाला पानी एंड उसको फिर मैंने किया अच्छे से विस्क, जिससे कि वो बबली हो जाए। उसके बाद ये जो हमने सिपर लिया है इसके अंदर मैंने सीव से छान लिया, बिकॉज आई डोंट वांट कि उसके मुंह में ये सारे एरोमेटिक्स आए। दिस हर्ब इन्फ्यूज छाछ इज वेरी कूलिंग एंड माई बेबी लव्स इट। डू ट्राई इट।